خطبہ عید الفطر مسجد حرام بتاریخ 1 شوال 1442 ہجری بروز عید بمطابق 13 مئی 2021 عیسوی بعنوان عید اور مسرت دلگی خطیب فضیلت الشیخ صالح بن عبداللہ بن حمید حفظہ اللہ ترجمہ و آواز ثناء اللہ صادق تیمی ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے اس کی بے پایا نوازشوں پر اللہ اکبر کہ اس کی پردہ پوشی بڑی خوبصورت ہے اللہ سب سے بڑا ہے اور ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے وہ ہر نفس کو اس کی کوشش کے بقدر جزا سے نوازتا ہے اللہ سب سے بڑا ہے اسی کی طرف لوٹنا ہے اور اسی کی طرف واپسی ہے ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے ہے ہم ذلت و فروتنی کے ساتھ اس کی بڑائی کی شوکت کے آگے جھکتے ہیں اللہ سب سے بڑا ہے ہم عاجزی اور محتاجی کے ساتھ اس کے کریمانہ نوازش کی امید لگاتے ہیں اے اللہ تیری ذات پاک ہے ہم اپنے بڑے بڑے گناہوں اور کثرت عیوب کا اعتراف کرتے ہیں اور ہم اپنی ضرورتوں کے ساتھ اپنے ہاتھ تیری طرف پھیلاتے ہیں اور دوسرے گروہ وزاری کرتے ہیں کہ تو ہماری کجی کو درست کر دے اور تیری طرف دستے دعا دراز کرتے ہیں اور ہماری خواہش ہے کہ تو ہمیں توفیق یاب کر اور ہمارے حال کی اصلاح فرما ہدایت یافتہ کوئی نہیں سوائے اس کے جسے تو نے سیدھی راہ دکھائی اور گمراہ کوئی نہیں سوائے اس کے جسے تو نے دلیل سے بھٹکا دیا اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں وہ ایک ہے اس کا کوئی شریک نہیں اس نے اپنی نعمتوں اور نوازشوں سے اپنے بندوں سے اظہار محبت کیا ان پر ان کے مانگنے سے پہلے احسان و نوازش سے پہل کی اسی کے لیے حمد و شکر اور نعمت و فضل ہے اور اسی کے لیے اچھی تعریف ہے اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار اور نبی محمد اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں آپ نے بلند ترین مراتب حاصل کیے انتہائی مقاصد تک پہنچے آپ کی سیرت سب سے خوشگوار اور آپ کی کوشش سب سے بلند ہے آپ نے آنکھوں کو نور اور دلوں کو خوشی سے بھر دیا اللہ کا درود اور برکتیں نازل ہوں آپ پر آپ کی آل پر اور آپ کے بزرگ صحابہ کرام پر جو لوگوں کے دل ہیں ماہ تمام ہیں دنوں کے گزرنے اور مہینوں اور سالوں کے آنے جانے کے باوجود ان کا شاندار ذکر ہے بلند شرف ہے اور تابعین پر اور جو دوسرے طریقے سے تا قیامت ان کی پیروی کرے ان پر ہمیشہ بہت زیادہ سلامتی نازل ہو اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر کبیرہ الحمد للہ کثیرہ و سبحان اللہ بکرتم و اصیلہ اما بعد اے لوگوں میں تمہیں اللہ کے تقویٰ کی وصیت کرتا ہوں اللہ تم پر رحم کرے اللہ کا تقویٰ اختیار کرو اور اللہ کے بندے جان لے کہ اللہ نے تیرے لیے جو مقدر کیا ہے وہ اس سے بہتر ہے جس کی تو نے تمنا کی ہے اس لیے ایک گھڑی کی نادانی کو اس بات کی اجازت نہ دے کہ وہ سالوں کی دوستی کو مٹا دے کہ تجاہل عارفانہ سے کام لینا شریفوں کی خصلتوں میں سے ہے اور جان رکھ جیسا کہ شیخ الاسلام کہتے ہیں تنقید ایسی بیماری ہے جو لوگوں کی نیکیوں کو بھلا دیتی ہے اللہ کے بندے تیرے پاس کچھ نیک چھپے ہوئے اعمال ہونے چاہیے ان پر آنکھیں مطلع نہ ہو کہ ان کی تعریف کریں اور نہ انہیں کان سنیں کہ ان کی ثنا خوانی کریں اللہ کے لیے چھپائے گئے نیک اعمال رکھ اللہ نیک عمل کرنے والے کا ثواب ضائع نہیں کرتا جیسے نیک اعمال چھپائے گئے نیک اعمال جیسے نمازیں جو تو ادا کرتا ہے صدقے جنہیں تو چھپاتا ہے اذکار جن کا تو ورد کرتا ہے آیتیں جن کی تو تلاوت کرتا ہے آنسو جو تو بہاتا ہے پریشانیاں جنہیں تو دور کرتا ہے کوئی یتیم جس کی تو کفالت کرتا ہے کوئی کنواں جسے تو کھودتا ہے اعمال جنہیں تو چھپاتا ہے نہ تو انہیں کوئی قریبی آدمی جانتا ہے اور نہ کوئی کیمرہ اس کی تصویر نکال کر اسے محفوظ کرتا ہے اور قیامت کے دن پوشیدہ بھیدوں کی جانچ پڑتال ہوگی مخلص پشیمان نہیں ہوتا معزز آدمی احسان نہیں جتلاتا اور کام کے پورا ہونے سے کہیں زیادہ وقتوں کا گزرنا تیز ہے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اور جو نیکی تم اپنے لیے آگے بھیجو گے اسے اللہ تعالیٰ کے ہاں بہتر سے بہتر اور ثواب میں بہت زیادہ پاؤ گے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے رہو یقیناً اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے اللہ سب سے بڑا ہے وہ ایک اور کہاں ہے اسی کے حکم سے اطاعت کی جاتی ہے مسلمانوں تم نے اپنا فرض ادا کیا اپنے رب کی فرما برداری کی اپنے مہینے کا روزہ رکھا اللہ ہمارے اور تمہارے روزوں قیام اور نیک اعمال کو قبول کرے تمہیں عید مبارک ہو جس طرح اپنے روزوں سے خوش تھے اسی طرح اپنی عید الفطر سے خوش ہو جاؤ اللہ تمہاری کوششوں کو قبول کرے
तुम्हारे गुनाहों को बख्श दे और तुम्हारी और तुम्हें तुम्हारी ईद में मजीद फरहत और शादमानी और मसरत और खुशी से नवाजे। अल्लाह इस बला को जल्द उठा ले और हमसे वबा को दूर कर दे। अल्लाह हमसे दूर कर दे जिसके सिलसिले में हमारी तदबीरें कम पड़ गई, जिसके मुकाबले में हमारी कुव्वतें कमजोर पड़ गई। हमें अपने हिफ्ज़ो अमान अपनी गहदाश्त रहमत और फजल में रख ले। अल्लाह हमारे भाइयों की मदद फरमा। अल्लाह फलस्तीन में हमारे भाइयों की मदद फरमा। अल्लाह फलस्तीन में हमारे भाइयों की मदद फरमा। तू उनके और तू अपने दुश्मनों पे उनकी मदद फरमा, उन्हें गलबा दे। अल्लाह मस्जिद अक्सा को पाक कर दे। अल्लाह सहयूनियों की गंदगी से अल्लाह मस्जिद अक्सा को पाक कर दे। अल्लाह तू उसकी हिफाजत फरमा। प्यारो दर्द की कसरत, अलमनाक हादसों के बोझ और गमों की संगीनी के बावजूद ये मुनासिब नहीं कि ये हमारे लिए खुशकुल और फरहत बख्श चीज़ों के बारे में गुफ्तगू करने से माने हो, और अगर खुशकुल अहवाल और फरहत बख्श चीज़ों के बारे में गुफ्तगू ईद के दिन नहीं होगी तो कब होगी? और क्या ईद बगैर खुशी के भी होगी? और क्या ईद बगैर खूबसूरती और जीनत के भी मुकम्मल होगी? इसलिए खाओ पियो, जीनत इख्तियार करो, आरास्ता हो जाओ, और तक्वा का लिबासी सबसे बेहतर है। ईद के दिन खुशी, मुसरत, शादमानी, फरहत, दिलगी और कैफो सुरूर के दिन हैं। ये खुशी, जीनत और गायत दर्जा शादमानी का दिन है। ये मतलूब नहीं कि ईद के दिन अलमनाक हादसों पर रोते हुए आंसू बहाए जाएं और नए के चेहरे पर गमों में उलझे रहने की वजह से मलाल छाया रहे। ईद इसलिए नहीं होती कि गमों को जिंदा किया जाए और दर्द को याद किया जाए। ये तो खुशी और जीनत का दिन है, एक दूसरे से मुलाकात, मोहब्बत और हदिया देने लेने का दिन है। उसने ईद को उसका हक नहीं दिया जिसने उसका इस्तकबाल बेहिम्मती और तुशरुई से किया। अल्लाह सबसे बड़ा है और इज्जत और शौकत अल्लाह उसके रसूल और मोमिनीन के लिए है। अल्लाह सबसे बड़ा है, उसने बंदे की मदद की, अपने लश्कर को गलबा अता किया और अकेले तमाम गिरोहों को शिकस्त दिया। अल्लाह के बंदो, ईद के दिन मुसलमानों का हक है तो वो फरहत बख्श बात और उन सामेज कलाम सुने। जब बात ऐसी है तो इन खुशियों से पूर्व दिनों में दिल लगी के सिलसिले में गुफ्तगु ही मौका के मुनासिब गुफ्तगु होगी, और इसे दिल लगी से नवाजा गया, उसे नरमी और मुस्कुराहट से नवाजा गया। और संजीदा कामयाब शख्स को राहत और खुशी की जरूरत होती है, ऐसी राहत जो उसे ताजा दम करे और ऐसी दिल लगी जो उसे फरहत बख्शे, ऐसा दरमियानी वक्फा जो उसे आराम पहुंचाए, ऐसी दिल लगी जो उसके और अज़्म तख्लीक के बीच हायल न हो। दानिश्वर लोग कहते हैं खुशी पर कुदरत कुव्वत का उन्वान है। जहां तक गमों की बात है तो उन्हें कुव्वत की जरूरत नहीं और खुशी पर इसरार जिंदगी पर इसरार है। भाइयों इन्हीं वजूहात की वजह से इस्लामी शरीयत में कमाल, एतदाल, वस्तियत और तवाजुन पाया जाता है। ऐसा कमाल और तवाजुन जिसके साथ जिंदगी खुशगवार होती है, इंसानियत सआदतों से हमकिनार होती है और नफ्स करार पाते हैं। ये एक ऐसा दिन है जो इंसानी फितरत का लिहाज करता है, जिसे अल्लाह ने इंसानी नफ्सों में वदियत किया है। ये एक ऐसा दिन है जो इंसान की तबीयत, उसकी हालत, उसके रुझानात और जज्बात के साथ तआमुल करता है। इस दिन की शमूलियत जिस्मानी, रूहानी, अकली, नफ्सियाती और समाजी जिंदगी के तमाम पोषों को मुहित उसकी शरीयत में जाहिर होती है। बदन आराम और राहत का अपना हिस्सा लेता है, रूह दिल लगी और सुरूर का अपना हक लेती है, ताकि रूह और बदन हमागीर इबादत के हक को अंजाम देने की कुव्वत पा सकें। इस्लाम इंसानी फितरत का पासो लिहाज रखता है और वो नफसानी व बदरी जरूरतों को एतदाल और तवाजुन के साथ पूरा करता है। अल्लाह अज़्ज़ोजल्ला के इस कौल के मुताबिक, और जो कुछ अल्लाह ने तुझे दे रखा है उसमें से आखिरत के घर की तलाश भी रख और अपने दुनियावी हिस्से को भी ना भूल। और अल्लाह के इस कौल के मुताबिक, ऐ औलाद आदम, तुम मस्जिद की हर हाजिरी के वक्त अपना लिबास पहन लिया करो और खूब खाओ और पियो और हद से मत निकलो, बेशक अल्लाह हद से निकलने वालों को पसंद नहीं करता। आप फरमाइए कि अल्लाह ताला के पैदा किए हुए असबाब ज़ीनत को, जिनको उसने अपने बंदों के वास्ते बनाया है, और खाने पीने की हलाल चीजों को किस शख्स ने हराम किया है?
आप कह दीजिए कि यशया इस तौर पर के कयामत को रोज खालिश होंगी अहले ईमान के लिए, दुनिया भी जिंदगी में मोमिनीन के लिए भी। और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हबशियों को खेते हुए देखा तो फरमाया, यहूद जरूर जान ले कि हमारे दिन में कुशादगी है और मैं फितरत के मुताबिक नरम दिन देकर भेजा गया हूँ। इसे हमद ने रवायत किया है। इस्लाम में अपने तौर पर गढ़ी गई हुई रहबानियत नहीं है जो अपनी बेटियों से बोझल कर दे, और नहीं इसमें ऐसे लहूलैब और फुर्सत के लिए जगह है जो लोगों को मकसद खिलकत से गाफिल कर दे। हाँ, इसमें नफ्स की जिम्मेदारी और उसके हुकूक और दुनिया और आखरत के तकाजों के बीच तवाजुन है। अल्लाह सबसे बड़ा है, उसने रोजादारों को बेपाया सवाब से नवाजा। अल्लाह सबसे बड़ा है, उसने खूबसूरत लिबास पहनने की इजाजत दी। प्यारो, अहले इल्म मिजाह और दिल लगी को नबी तरीका और शरी मकासिद शुमार करते हैं। ये मकसद तहसीनात में दाखिल है और अहले इल्म के नजदीक मकसद तहसीनात यह है, मुनासिब अच्छी आदत को लेना और बुरे हवाल से बचना, और उन सब का जामे करीमाना अखलाक है। मुसलमानों, दिल लगी के मफहूम में से कुशादगी, दरमियानी वक्फा, इम्तिसाल, तफरीह नफ्स, खुशी दाखिल करना, थकान दूर करना और एक हालत से दूसरी हालत में ज्यादा शौक व सुरूर की हालत में मुंतकिल होना है, और ये भाइयों के बीच उल्फत को पहुंचाने वाली और अहलो अहबाब के बीच गुर्बत पैदा करने वाली है। मुसलमानों, मुसलमान की जिंदगी की असल मेहनत और अमल है, और वक्त को उस चीज में लगाकर बचाना है जो नफा बख्श हो, लेकिन तबीयत जो संजीदगी और मेहनत से थक गई हो उसे राहत और दिल लगी और कुछ खुशियों मिजाज से बहलाने की जरूरत होती है। जानना चाहिए कि मकदार और जायका हर दो एतबार से नफ्सों के लिए दिल लगी और मिजाज वैसे ही है जैसे खाने के लिए नमक है। अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा की इन तस्वीरों में संजीदगी और दिल लगी के बीच हुस्न इंतजाज की सूरत पर गौर कीजिए। वक्त बिन अब्दुल्ला से रवायत है, उन्होंने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा तरबूज के छिलकों से एक दूसरे को मारा करते थे, और जब जंग होती तो वही मर्दाने कार होते। अबू सलमा बिन अब्दुल रहमान से रवायत है कि उन्होंने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा न तो बाहम इनकबास की कैफियत में रहते और न कमजोर मरियल नजर आते। वो अपनी मजलिसों में बाहम शेर पढ़ते थे और जाहिलियत के जमाना की चीजें बयान करते थे। फिर जब उनमें से कोई अपने दीन के किसी मामले में मुनकर की दावत दी जाती तो उसकी आंखों की पुतलियां घूमने लगती। अकवाले जदी में से है, जो नहीं खेलता उसमें संजीदगी नहीं होगी। मोमिन दईब मिजाह करने वाला होता है और मुनाफिक मुंह बिसोरने वाला तुश्रु होता है। और दईब वो होता है जो ऐसी बातें करता है जिसमें जराफत होती है, और दावा हर उस पलो अमल का नाम है जिसमें जराफत हो। अल्लाह सबसे बड़ा है, जब तक दोनों ईदें एक दूसरे के पीछे आए, ईद उल फितर और हज अकबर का दिन। अल्लाह सबसे बड़ा है, जब तक उस रोशन दिन का सूरज चमकता रहे। प्यारो, दिल लगी लुत्फ मोहब्बत शफ़क़त तलबी और नरमी और आसानी की बुनियाद पर खुलकर बातचीत करने का नाम है, जिससे बगैर अजियत मजाक और इस्तेहज़ा के बोझल लोगों की तबीयत से दूर हुआ जाता है और नफरत करने वालों के रास्ते से बचा जाता है। दिल लगी से इंसान की जिंदगी के तकाजों के बीच तवाज़ुन पैदा होता है, यूं एक गोशा दूसरे गोशे पर हावी नहीं होता। अबू दर्दा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, मैं थोड़े बहुत लहो से अपने दिल को राहत पहुंचाता हूं ताकि हक पर कायम रहने में उससे मुझे ज्यादा कुव्वत मिले। कशीदगी, इस्तेराब, उकताहट और मनफी उमूर जिनसे इंसान अपनी जिंदगी में दोचार होता है, उन्हें कम करने में दिल लगी का अपना असर है। दुरुस्त और मुहज्जब दिल लगी इन्हिराफात के बारे में सोचने और बुरी आदतों से बचने में मदद करती है। इसी तरह वो यकीन, मुस्बत ज़ाविया नजर और अच्छी उम्मीद का सबब बनती है। दिल लगी सलाहियतों और तख्लीकी कुव्वत को बढ़ाने में सरगर्म हिस्सा दारी पर उभारती है। इससे महारतें और तजर्बे हासिल होते हैं और ये इंसान को अमल और महारत के लिए महमेस करती है। और जब आदमी मोहलिक बेरोजगारी और पुख्ता संजीदगी के बीच होता है तो दिल लगी उकताहट और घुटन को दूर करती है, सीने की तंगी को खत्म करती है और मजीद इल्म अमल के लिए
नए आफाक खोलती है। यह कदमों से मुसाफा, कलम से मुकाबला, जिस्मों की तरबियत के लिए कुवत, तीरंदाजी, तैराकी और घुड़सवारी सीखना है। इससे जहन साफ होता है और तफक्कुर और तदब्बुर के लिए तैयार होता है, और इससे वो आराम भी पाता है ताकि वो अपना काम चुस्ती, मेहनत और तवज्जो से कर सके। बल्कि मुनज्जम और दुरुस्त जिंदगी फुर्सत के औकात को बेहतर तौर पर काम में लाने से इबारत है, जिससे चुस्ती वापस आती है और रूहानी वो बदनी ताकत नहीं होती है। इस्लाम में जिंदगी कारगर तामीरी काम है जो हिम्मतों और मुकाबला आराइयों को महवेज करती है। ये सबसे ज्यादा असर करने वाले वसायल में से है, और अगर इसका दुरुस्त इस्तेमाल किया जाए, उसे सही से काम में लगाया जाए और इससे इस्तेफादा किया जाए तो ये तरबियत के मामले में सबसे अच्छी तासीर रखने वाली है। और क्या ही खूबसूरत बात हो कि छोटे सीखें और उनके बाद दिल्लगी वाली सरगर्मियों से बड़े भी सीखें। दिल्लगी ऐसा वसीला है जो ऐसे मकासिद और मफादात की खिदमत करता है जिनके जेर साया शख्सियत की खसूसियात परवान चढ़ती हैं। अल्लाह सबसे बड़ा है, मालिक कुदरत वाला है। अल्लाह सबसे बड़ा है, उसके लिए हुज्जत बालगा और चकाचौंध कर देने वाली निशानियां हैं। मुसलमानों, इस दीन के कमाल और उसवत में से यह है कि बंदा आदतों पर सवाब से नवाजा जाता है। जब वो उससे ताक पर हुसूल कुवत, इबादत के लिए चुस्ती, हिफ्ज नफ्स और लोगों को फायदा पहुंचाने का इरादा करे। मुआज़ रज़ी अल्लाह उन्होंने कहा, मैं अपनी नींद से भी ऐसे ही सवाब की उम्मीद लगाता हूँ जैसे अपने क़याम से। बाद सलफ़ ने कहा, मैं चाहता हूँ कि हर चीज़ में मेरी नियत हो, यहाँ तक के खाने पीने में भी। आप इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह कहते हैं, वक्त की आबादकारी उसूल क़ुव्वत की नियत से हर वक्त उन चीज़ों में मशगूल होने से होती है जो अल्लाह से करीब करें, यहाँ तक के खाना पीना, निकाह और राहत भी। चुनांचे लज्जतों और पाकीज़ा चीज़ों को छोड़कर वक्त की आबादकारी का गुमान न रखो। और सबसे अच्छी और बलिग तरीन बात सादिक व मसदूक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, तुम में से एक की मुजामियत में सदका है। पता चला कि आदमी दिल्लगी करने पर सवाब से नवाजा जाएगा अगर उससे उसका इरादा ताअत व फरमाबरदारी पर हुसूल कुव्वत, इबादत के लिए चुस्ती, हिफ्ज नफ्स और खुद पर और इख्वान व अहबाब पर खुशी दाखिल करना हो। और ये अल्लाह के इस कौल में मौजूद महया के अंदर दाखिल है। आप फरमा दीजिए कि मेरी यकीन, मेरी नमाज और मेरी सारी इबादत और मेरा जीना और मेरा मरना, ये सब खालिस अल्लाह ही का है जो सारे जहान का मालिक है। अल्लाह सबसे बड़ा है, वो जमीन और मौजूद तमाम लोगों का वारिस है। अल्लाह सबसे बड़ा है, सारी मखलूकों को उसी जमीन से और उसी की तरफ लौटाएगा और नफ्सों को माल हो माल का बदला देगा। भाइयों, दिल्लगी के निशाना साबित हैं और उसके वसायल नित नए हैं। इसमें इस बात का पासो लिहाज रखा जाता है कि ये संजीदा अमाल के आड़े ना आए। ये नशा तो चुस्ती है जो संजीदगी को वापस लाती है और जिंदगी की तजदीद करती है। जिंदगी ना हो तो अहम कामों से जिंदगी ना तो अहम कामों से मशगूल करती है और नहीं हैबत वक़ार को गिराती है और न लोगों को इज़ा पहुंचाती है। इसमें हक, सदाकत और मबाह का लिहाज किया जाता है ताकि ये शरीयत के निज़ाम पर चल रही हो, इसके मकासिद और उसूल के मुताबिक हो। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदगी करते थे और आप सदा हक ही कहते थे। दिल लगी से हक को हसद नहीं पैदा होता और न कीना कपट जन्म लेता है और न ये मजाक उड़ाने की तरफ बुलाती है। दिल लगी पाबंदियों से आजाद नहीं तमाम अहवाल में दिल लगी की जाती है, नहीं ये ताकतें खत्म करती है, न कुव्वत ज़ाय करती है, न इबादतों से फेरती है और न मतलूब मामला और तआमुल से मशगूल करती है और न दीन और दुनिया के हम कामों से फेरती है। प्यारो, ये दिल लगी तब अपना मकसद पूरा करती है और अपना फल देती है जब आदमी नेक साथी और पाकीज़ा सोहबत इख्तियार करे, जो याद दहानी कराए, इसलाह करे, तंबीह करे, जो वक्त की दुरुस्त कदर और उसूलों तरतीब की हद का ख्याल रखे, जो कोई अमल किसी दूसरे अमल का हक ना मारे और न दिल लगी नफ्स की जिम्मेदारी या दूसरों की जिम्मेदारियों पर भारी पड़े। इसके बाद अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करे। दिल लगी और फुर्सत के वक्त वहम लाजिम व मलजूम है, इसलिए काम के वक्त जिम्मेदारी हुकूक की अदायगी और दिल लगी के वक्त के बीच तवाजुन और नज़्म व ज़ब्त रखना ज़रूरी है ताकि एक दूसरे के हक पर सरकशी ना करे, इसलिए कि फुर्सत के वक्त को इस्तेमाल में लाए बगैर छोड़ना नुकसानदेह है।
ये उठाहट उलझन और इज़्तिराब का सबब बनता है, और अगर दिलगी ज्यादा हो जाए तो ये फुर्सत के वक्त को मज़ूम लहो और हुकूक के ज़िया की तरफ फेर देती है। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह फरमाते हैं, मुसलमान के लिए हरज नहीं कि वो दिलगी करे, खुशी मनाए और हंसी मजाक करे, हाँ उसे अपना मकसद और अपनी आदत न बना ले। जो वो संजीदगी की जगह ठट्टा और हंसी मजाक करे और काम के वक्त लहू लहब का शिकार हो जाए। अल्लाह का फरमान है, भला बताओ तो कि आसमानों और जमीन को किसने पैदा किया, किसने आसमान से बारिश बरसाई फिर उससे हरे भरे बागों में बागात उगा दिए, इन बागों के दरख्तों को तुम हरगिज़ न उगा सकते, क्या अल्लाह के साथ और कोई माबूद भी है, बल्कि ये लोग हट जाते हैं सीधी राह से। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। मैं अपनी ये बात कहता हूँ और आपके लिए और तमाम मुसलमानों के लिए तमाम गुनाहों से मगफरत तलब करता हूँ, आप उससे मगफरत तलब कीजिए, बिलाशुबा वो बहुत ज्यादा बख्शने वाला मेहरबान है। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर लिल्लाहि अलहम्द अल्लाहु अकबर कबीरा व सुभानल्लाह बकरतन व असीला। हर किस्म की तारीफ अल्लाह के लिए है और बंदा अपने रब की तौहीद का मुतरिफ है। अल्लाह सबसे बड़ा है और वो जल्ला जलालहू हर कमाल व जमाल से मुत्तसिफ है। हर किस्म की तारीफ अल्लाह के लिए है, जब वो वादा करता है वफा करता है। अल्लाह सबसे बड़ा है, जब डराता है तो माफ फरमाता है। और हर किस्म की तारीफ अल्लाह के लिए है, जिनकी इबादत की जाती है उनमें अल्लाह इबादत का सबसे हकदार है। अल्लाह सबसे बड़ा है, जिनका जिक्र किया जाता है उनमें जिक्र का सबसे बड़ा मुस्तहिक है, जिनसे सवाल किया जाता है उनमें सबसे ज्यादा सखी है, देने वालों में सबसे ज्यादा करीम है, अता करने वालों में सबसे ज्यादा उसत वाला है। और मैं गवाही देता हूँ कि हमारे सरदार और नबी मोहम्मद अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। आप रूह जिस मर्द एतबार से पाकीज़ा हैं, अल्लाह के लिए नमाज पढ़ने वालों, रोजा रखने वालों, क़याम करने वालों, रुकू करने वालों और सदा करने वालों में आप सबसे अफजल हैं। दुरूद सलाम और बरकतें नाज़िल हों आप पर, कामिल दुरूद मदाम सलामती और पैदर पे बरकतें नाज़िल हों। आप असादे अपने दानिश के सरदार हैं, हुक्म देने वालों और रोकने वालों में सबसे मुअज़्ज़ज़ हैं, और दुरूद सलाम नाज़िल हो आपकी सरदार पाक पाक मुअज़्ज़ज़ आल पर और आपके रोशन बाबरकत मुखलिस असहाब पर और ताबईन पर, और जो दूसरे तरीके से उनकी पैरवी करें, उनके तरीके पर चले, उनके नक्शे कदम की पैरवी करें उन पर, और मजीद बहुत ज्यादा बेहद सलामती हो। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर लिल्लाह अलहम्द। मुसलमानों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशी मनाई और आपने अपने अहले आयाल और मुसलमानों को इजाजत दी कि वो खुशी मनाएं, दिल लगी करें, मुशाहिदा करें। आपने हबशियों को मस्जिद में खेलते हुए छोड़ा, ईद में ऐसे लहो लब की इजाजत दी जो ईद के अलावा नहीं हो सकते, और दो लौंडियों के सिलसिले में फरमाया, अरे अबू बकर उन दोनों को छोड़ दो, और कौम की ईद होती है और ये हमारी ईद है, हमारे दिन में कुशादगी है, इसलिए कि पूरी संजीदगी और मेहनत से लगातार काम करने वाला थक जाता है। जो लगातार बगैर आराम किए सफर करे वह न तो अपनी सवारी को बचा पाता है और न मसाफत ही तय कर पाता है। मुसलमान मर्द औरतें बच्चे बूढ़े अपनी ईदें और तकरीबात मनाते हैं, उनसे खुश होते हैं, उनके अंदर इंसानी फितरत के मुताबिक चलने वाले ऐसे अमाल और तसरुफात की रुख्सत होती है और उनमें ऐसी चीज़ों से सरफ नज़र किया जाता है जिनसे उनके अलावा में सरफ नज़र नहीं किया जाता। मुसलमानों, सहाबा किराम और सलफ़े सालिहीन के उस्वा से मनकूल यहाँ बाज़ अक़वाल पेश किए जाते हैं। अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, इन दिनों को आराम दो, इनके लिए के उनके लिए पुरलुत हिकमतें तलाश करो, इसलिए कि ये भी ऐसे ही उग जाते हैं जिस तरह बदन थक जाता है। इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, दिलों की मदद करो, इसलिए कि जब दिल को मजबूर किया जाता है तो वह अंधा हो जाता है। आगे भी फरमाते हैं, दिलों में शौक और इकबाल पाया जाता है और उसमें सुस्ती और इकबाल भी पाया जाता है, तो जब उनमें शौक और इकबाल पाया जा रहा हो तब उन्हें पकड़ो, और जब उनमें सुस्ती और इकबाल हो तब उन्हें छोड़ दो। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह फरमाते हैं, अल्लाह के कलाम पर गुफ्तगू करो और वहां मजलिसें जमाओ, और जब तुम उठ जाओ तो फिर लोगों की बातों में से कुछ बातें कर लेना अच्छा है। कुरान करीम की आयत को दो तरह से पढ़ा गया है, फी शुगलिन फाकहून पढ़ा गया है और फी शुगलिन फकहून। तो जिन्होंने फाकहून पढ़ा है तो उसका मतलब लहो है, और जिन्होंने फकहून पढ़ा है तो उसका मतलब मिजा है, और इससे पहले और इसके बाद वो है जो सही मुस्लिम आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से मरवी है। फरमाती हैं, अल्लाह की कसम मैंने देखा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे कमरे के दरवाजे पर खड़े हैं
और हबशी लोग अपने छोटे नीजों के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में खेल रहे हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे अपनी चादर से छुपाए हुए हैं ताकि मैं उनके खेल देख सकूं। फिर आप मेरी खातिर खड़े रहे, फिर मैं ही थी जो वापस पलटी। तुम अंदाजा करो कि एक नौउम्र लड़की का शौक किस कदर होगा जो खेल की शौकीन हो। अल्लाह सबसे बड़ा है जब तक हमारे रब की तरफ से रहमत नाजिल हो। अल्लाह सबसे बड़ा है जब तक मुसलमान हमारे सरदार मोहम्मद पर जो सबसे अफजल मखलूक है दुरूद भेजते रहे। मुसलमानों, ईद एक दूसरे के तई दिलों की सफाई और नफ्सों की मुसालहत का बेहतरीन मौका है। ये हिब्द व हसद की गंदगियों को धोने और अदावत व दुश्मन की वजूहात को खत्म करने की तकरीब है। खुशी दाखिल करना आसान सी चीज़ है। आप अपने भाई को किसी बात या मुस्कुराहट या हदिया और बख्शिश में से जो मैसर हो उससे खुश कर सकते हैं। आप उसे उसकी दावत कबूल करके या उसकी ज्यारत करके उसे खुश कर सकते हैं। ये लोग उनमें से कहाँ हैं जिनका नसीब कम है, जिनके कपड़े ज्यादा हैं और सवाब कम है, बदन ढका हुआ है और दिलारी है, जेब भरी हुई है और सहीफा खाली है, जमीन में चर्चे में है और आसमान में महजूर है कोई जिक्र नहीं। अल्लाह की पनाह, लोगों को खुशी मनाइए और अपने इर्द गिर्द लोगों को खुश कीजिए। इसलिए तो खुशी दिल की नेमतों, लज्जतों और शादमानियों की सबसे आला किस्म है। और रमजान के बाद एहसान के मज़ाहिर में से यह है कि बंदा इताअत इस्तिकामत भलाई के बाद भलाई के मनहज पर कायम रहे। और तुम्हारे नबी ने तुम्हें रमजान के बाद शव्वाल के 6 रोजे रखने की दावत दी है, तो जिसने ये रोजे रखे गोया उसने साल भर रोजा रखा। अल्लाह हमारे और तुम्हारे रोजा क्याम और तातों ने तमाम अमाल को कबूल करे। अल्लाह सबसे बड़ा है, हमारे रब ने हमें कितने फजल भलाई से नवाजा है। अल्लाह सबसे बड़ा है, उसने हम पर कितनी नेमतों और बरकतों की बारिश की है। ये बातें नहीं और दुरूद सलाम भेजो रहमत मुदाद और नेमत मुस्ताद तुम्हारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह पर। तुम्हारे रब ने तुम्हें उसका हुक्म दिया है, अल्लाह का फरमान है। अल्लाह ताला उसके फरिश्ते इस नबी पर रहमत भेजते हैं। ईमान वालों, तुम भी इन पर दुरूद भेजो और खूब सलाम भी भेजते रहा करो। अल्लाह दुरूद सलाम और बरकत नाज़िल फरमा अपने बंदे रसूल और नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर, उनकी बीवियों और ज़ुरियत पर। और अल्लाह तू राजी हो जा चारों खुलफाए राशिदीन से, अबू बकर, उमर, उस्मान और अली से और बकिया तमाम सहाबा से, ताबीन से और जो ताकामत उस तरीके से उनकी पैरवी करें उनसे और उन्हीं के साथ अपने अपो करम और एहसानो करम से, हमसे भी ऐ करम करने वाले। अल्लाह इस्लाम और मुसलमानों को गलबा दे, शिर्क और मुशरिकों को रुसवा कर और दीन के हुदूद की हिफाजत फरमा। अपने मोमिन बंदों की मदद फरमा। सरकशों, मुलहिदों और बकिया दीन के तमाम दुश्मनों को रुसवा कर। अल्लाह अपने दीन, अपनी किताब, नबी की सुन्नत और नेक बंदों की मदद फरमा। अल्लाह हमारे वतन में हमें अमन से नवाज। हमारे सरबराहों और हुक्मरानों की सलाह फरमा। हमारी सरबराही उन्हें दे जो तुझसे डरे, तेरा तकवा अपनाए और तेरी रज़ा की पैरवी करें रब्बुल आलमीन। अल्लाह हक़ को तौफीक और दुरुस्तगी से हमारे सरबराहों की मदद फरमा और उन्हें उस बात की तौफीक दे जो तेरी मर्ज़ी और मशा के मुताबिक हो और उन्हें भलाई और तकवा की राह पर चला। उन्हें नेक मुशीर से नवाज। उनके जरिए अपने दीन को गलबा अता कर। उनके जरिए अपने कलमा को बुलंद कर। उन्हें इस्लाम और मुसलमानों के लिए गलबा का जरिया बना। हक़ हिदायत पर मुसलमानों के कलमा को जमा कर। उन्हें और उनके वली अहद, उनके अफवानों और उनके मददगार को हक़ हिदायत की तौफीक दे और उस चीज़ की तौफीक दे जिसमें बंदों और मुल्क की भलाई हो। अल्लाह मुसलमानों के सरबराहों को अपनी किताब और नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक अमल करने की तौफीक दे। उन्हें अपने मोमिन बंदों के लिए रहमत बना। हिदायत पर उनके कलमा को जमा कर दे। अल्लाह तू काबिल सहयोगियों की को पकड़ ले। अल्लाह वो तुम्हें आजिज नहीं कर सकते। अल्लाह तू उन पर अपनी वो कुव्वत डाल जो तू मुजरिम कौम से नहीं फेरता। अल्लाह हम तुम्हें उनके मुकाबले में रखते हैं और उनके शर से तेरी पनाह चाहते हैं। अल्लाह तू हमें शिरूरों के शर, फाजिरों के मकर और अहलोन हार की मुसीबतों से महफूज रख। अल्लाह हमसे और मुसलमानों से महंगाई, वबा, रिबा, जिना, भूख, भरंगी, जल्जले और आजमाइश को दूर कर। जाहिर व बातिन बुरे फितनों को हमारे मुल्क पर बके तमाम मुसलमानों से दूर कर ऐ रब्बुल आलमीन। अल्लाह हम जहदे बला और सुए कज़ा और शमातुल अदा से तेरी पनाह चाहते हैं। अल्लाह हमें इस नजा से, अल्लाह हमें इस वबा से नजात दे। अल्लाह पूरी दुनिया से इस वबा को उठा ले। अल्लाह हमें तौबा और नवाज़ की तौफीक दे। हमारे लिए कबूल दावत के दरवाजे खोल दे। अल्लाह हमारी इताअत कबूल कर, हमारी दुआ कबूल कर, हमारे अमाल की सलाह फरमा, हमारी बुराइयों को मिटा, हमारी तौबा कबूल कर, हमें बख्श दे और हम पर रहम फरमा।
اللہ ہمیں دنیا میں بھلائی دے اور آخرت میں بھلائی دے اور جہنم کے عذاب سے بچا. اللہ کے بندو بلا شبہ اللہ عادل احسان اور خراب بندروں کو دینے کا حکم دیتا ہے اور بے حیائی منکر اور سرکشی سے روکتا ہے. وہ تمہیں نصیحت کرتا ہے کہ تم نصیحت عادل کرو, تم اللہ کو یاد کرو, اللہ تمہیں یاد کرے گا, اس کی نعمتوں پر شکر ادا کرو, مزید نوازے گا. اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے اور اللہ جانتا ہے جو تم کرتے ہو. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر, وللہ الحمد, اللہ اکبر کبیرہ, والحمد للہ کثیرہ, وسبحان اللہ بکرۃ واصیلہ, وصلی اللہ علی سیدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا.